तो हेलो गाइस, आप सभी लोग वेलकम टू माय नेक्स्ट वीडियो। तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं रेसाइयो पार्ट 2 में। तो कुछ भी नहीं, तो अभी अपनी रेस को करके स्टार्ट। लगाते शुरू। तो चलो अभी आगे बढ़ते हैं। तो अभी आगे बढ़ते अपने दूसरे रेस में। चलो फाइट किया गया। सब एक साथ खत्म। बाय बाय। सब एक साथ एक्सीडेंट हो गया। हम लोग सिले में भी पहुंचने वाले। बहुत करीब है, बस एक रेस रोगी और पहुंच जाएंगे थर्ड लेवल में। आराम से जाएंगे, 2-3 बीस को मार के। मिस्टेक हो गई थी। चलो आगे बढ़ते हैं। कुछ हो गया समझते, इसी वजह से ही 2 लेस के बाद बहुत नीचे।
अब मैं आपको बाहर बताऊँगा मेरी बहन का भी चैनल है तो उसको भी लाइक कर उसका नाम है गुड़िया मिनी वर्ल्ड। बहुत सारे वीडियोस डाली है तो गाइस अगर आप लोग ने लाइक कर देना और जो नीचे लाइक बटन दिख रहा है उसको भी दबा देना। तो चलते हैं बस कर देना। पहुँच गए लहंगा पहुँच थर्ड है, उसके बाद फोर्थ है, उसके बाद फिफ्थ है, उसके बाद सिक्स्थ है, उसके बाद सेवन्थ है, 8 है, 9 है, 10 है, 11 है, 12 है, 13, 14, 15 बहुत सारे। अभी इसको कर एक काम करते हैं कितना अच्छा है। चलो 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 ये हो गया आधा वापस से बहुत ज़्यादा जीतने के बाद मेरे पीछे हो गया, वो जीत गया। सेकंड आई तो पता न पड़ेगा।
तो जीतने वाला नहीं है, सच में बहुत महंगा जीतने वाला है नहीं। बस भगाते रहना एकदम लॉन्च पूरा स्पीड से जाएगी गाड़ी हमारी। आगे देखने के गेम है, तो चलो इसको हटाते हैं। जो देखते गाय खरीद सकते हम लोग। कोई खरीद ली मैंने, खरीद ली। कोई अच्छी सी गाड़ी देखते हैं अपने खरीदने के लिए। मुझे तो ये अभी लग रही है अच्छी, बहुत ज़्यादा पैसों की। ये खरीद ले, लैपो इसको खरीद सकते, खरीद देते। ये बड़ी महंगी, इस गाड़ी को सेलेक्ट करते और चलते। ये वाली गाड़ी, चलो अब लेस लगाते। प्यारे से बहुत अच्छी गाड़ी तो मिली। चलो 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 चलो।